अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज ये हमारी बकरी ने बच्चा दिया है। ये देखें, ये मंगल बुकटी का जो ब्रीडर है, किंग जो ब्रीडर है उससे ये लगी हुई थी। और माशाल्लाह ये देखें कान आपके सामने, ये 14 इंच रीढ़ आई है इसकी, 14 इंच ये लंबे कान है। और ये भी मैं आपको नाप के भी दिखाऊंगा। ये देखें माशाल्लाह फीमेल है ये। और ये हमारे अब्दुल कादिर गोट फार्म की होम ब्रीडर समझ लें, ये हमारे पास ही आई है। तो माशाल्लाह से आप दीदार करें और दुआ करें। ये देखिए, ये बकरी है। तो यहाँ से पकड़ो। ये देखें कान देखें, 14 इंच माशाल्लाह कान आ रहा है। चेहरे की भी बड़ी ज़बरदस्त पट है। माशाल्लाह माशाल्लाह लाजवाब। मैंने मुक्ति दुआ करेगा इसके लिए।